तो दोस्तों वेलकम टू एम इलेक्ट्रिक। दोस्तों आज हमारे पास ज्योति का मिक्सर रिपेयर के लिए आया है। इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है अभी हम आपके सामने चालू करके बताएंगे कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। तो चालू करते हैं हम आपके सामने। प्रॉब्लम को गौर से आपको सुनना है। अगर आपके पास भी मिक्सर मशीन है और इसके अंदर से ऐसा प्रॉब्लम आता है तो उसके लिए क्या करना है, प्लग को निकाल देंगे और उसके बाद जो सबसे पहले काम करना है हम लकड़ी को निकाल के ऊपर की शीट को निकाल के साइड में कर देंगे। उसके बाद उल्टा करके फिर मोटर को खोल देंगे। रीलें लगी हुई है तो हम निकाल देंगे। रीलों को हमने निकाल दिया है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि वायर का कनेक्शन है घर पर खोल रहे हैं तो उसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, ये वाला बटन हमें खोल देना है। अगर वायरिंग आपको समझ में नहीं आती हो जाएगा, समझ सकते हैं कि वायर कहाँ से निकला है तो डायरेक्ट भी खोल सकते हैं, कोई इसके अंदर कोई बात नहीं रहती। और अंदर के भी स्क्रू जो रहते हैं चार, देख सकते हैं अंदर की तरफ 4 स्क्रू जो मोटर के लगे हुए रहते हैं इसको भी हमें खोल देना है। तो फटाफट से इसको मोटर को बाहर की तरफ हमें निकाल देना है, संभाल के निकालना है, ऐसे वायर टूट न जाए। और इस वाले वायर को हम अंदर की तरफ खींच देंगे। हमारी मोटर पूरी की पूरी बाहर आ गई। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें जो चीज़ देखना है वो हमें बूस्ट देखना है कि बूस्ट के अंदर कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुआ है। तो ऊपर के बूस्ट के अंदर थोड़ा सा ले है और नीचे का बूस्ट भी हम देख लेंगे। नीचे का बूस्ट बिल्कुल चला गया है, आपको दिखाई दे रहा होगा। ये हम मोटर को पूरी खोल लेते हैं कि कितना बूस्ट चला गया है। बूस्ट ऊपर का चला गया है तो हम इसको भी ऊपर का बूस्ट को भी चेंज करेंगे। नीचे का बूस्ट देखते हैं क्या प्रॉब्लम इसके अंदर क्या है क्या नहीं है। लेकिन ऊपर के बूस्ट के मुकाबले में नीचे का बूस्ट ज़्यादा चला गया है, मुझे ऐसा लग रहा था। अभी हम क्या करेंगे, मोटर को खोल देंगे। ऐसा पार्ट टूट गए। नीचे वाले पार्ट को तो हम ला देते हैं कहीं से भी। ये टूट गया है, अभी इसको हम ला देंगे। दूसरी तरफ से टूटा है, इस वजह से नहीं चलेगा अभी। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारा ये पूरा सफाई होकर तैयार हो गया है। जिसको रखेंगे उसको रखेंगे उस वाली गैस रखेंगे। देखिए उसके बाद गैस को रख दिया, उसके बाद कहाँ है देखिए। अब ये रवि जो हमारे हैं पेट गया है, नीचे की तरफ से भी देख सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, फटाफट से ये चीज़ें साइड में रख देंगे। फटाफट से मोटर का पूरा सेटअप तैयार करेंगे। उसके बाद हम
वीडियो को आपको बताएंगे, फिर फिट करके बताएंगे। नीचे का जो पार्ट था इधर टूट गया था तो हम नया डाल दिया है। ये वाला पार्ट हमने नया डाला है। इसको तो इसका भी बूस्ट पूरा का पूरा चला गया था, लेकिन अब नया डाल दिया है तो इसका बूस्ट चेंज करने की ज़रूरत नहीं थी। और ऊपर का बूस्ट को हमने चेंज कर दिया है आपके सामने। अब फटाफट से फिट करके आपको बताएंगे किस तरीके से फिट करना है। इसको हम सरी बोलते हैं। फिर इस तरीके से उल्टा करेंगे और आर्मेचर को नीचे की तरफ खींचेंगे। क्या होगा, फिर लेवल में बैठ जाएगा इस तरीके से। जो नीचे हमने सरल डाली थी वो लेवल में हो जाएगी इसी वजह से। इसके बाद जो करना है वो काम हमें ये वाला करना है। इसको हम फिट करेंगे। लास्ट हमारी कंप्लीट हो गई है। इसको हमने फिट कर दिया है, देख सकते हैं। इसको हमने फिट कर दिया है। लेकिन दोस्तों इसके अंदर एक नया प्रॉब्लम आपको बताऊंगा कि क्या प्रॉब्लम अभी हुआ था। दोस्तों अगर ये पूरी वायरिंग आप खोल देते हैं और ये कार्बन वाला पार्ट वाला वायरिंग भी आप खोल देते हैं तो इसके अंदर दोस्तों आपको एक प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो वो प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, अगर आप पूरी फिटिंग कर देते हैं और उसके बाद फिटिंग करने के बाद ये वाला जो आपने दो तरफ जो कार्बन वाला पार्ट पर वायर रहते हैं वो दो सोल्डर कर देते हैं। और उसके बाद दोस्तों अगर यहाँ से कार्बन फोड़ती है, हमारा आर्मेचर कार्बन छोड़ने लगती है, तो हमें क्या करना है, घबराना नहीं है। बस हमारे ये जो वायर है उसको चेंज कर देना है। ये वाले इस वायर को इस तरफ ले देना है और इसको इस तरफ ला देना है। अभी हमारे साथ भी ऐसा प्रॉब्लम हुआ था तो हमने कंप्लीट इस वाले को हमने इस तरफ और इसको इस तरफ। तो दोस्तों घबराना नहीं है कभी भी। तो अभी हम आपको चालू करके बताएंगे कि हमारा मिक्सचर कंप्लीट हो गया है। तो अभी चालू करके आपके सामने बता देते हैं।